हेलो दोस्तों, आज की स्पेशल अंजीर आपको दिखाते हैं। देख सकते हो, ये है रिंग वाली अंजीर जिसके ऊपर रिंग बने होते हैं। देखो कैसे इसके ऊपर रिंग बने हुए हैं फूलों की तरह। मैंने ये अंजीर पहले कभी नहीं देखी। आप लोगों ने देखी है तो हमें बता सकते हो कमेंट में, लाइक करके, सब्सक्राइब करके, क्योंकि मैंने ये अंजीर एशिया में कभी नहीं देखी। मैंने अंजीर तो बहुत देखी है, लेकिन जैसे ऐसी अंजीर कभी नहीं देखी। आपने देखी है तो हमें बता सकते हो। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। ओके बाय।